ये ला देख ले भाई, देख लो। काम चोर हेल्पर को क्या बोलेगा। और देखो थोड़ा सा ग्रीस मारने बोला हो, घुसा गया। देखो ना कितना बुला रहा है फिर भी नहीं आ रहा है। आजकल का लड़का लोग ऐसा ही है, जितना भी हेल्पर है ना काम करने वाला, देख ले भाई ऐसा ही बुला रहा है फिर भी नहीं सुन रहा है। देखो आना चाहिए ना भाई, सुबह सुबह तो ग्रीस मारना चाहिए ना मशीन में। और मारेगा ही नहीं, ग्रीस करने का मन ही नहीं है इसका, मतलब काम ही नहीं करने का मन है इसका। देख ले क्या बोलूँ भाई इसका भी।